चलो। नहीं है यार, उसने मेरे पे अटैक नहीं किया, बहुत काम कंपोज बंदा है, ऊपर ट्रेल भी है वो। अभी पंच कांटे में आना चला।
और उस ट्रेल तक तो चलें, हाँ चलो। उस सामने वाली ट्रेल। तो वहाँ पे रास्ते में कांटे हैं? नहीं है। हाँ चलो काटे हैं। पिछली बार हम लोग की टेक्निक काम कर दी थी, पंचर नहीं हुई साइकिल। कहाँ काटे हैं यहाँ पे, कहाँ काटे हैं, कहाँ काटे हैं, कहाँ? यार बहुत ही रोड लेस स्टेशन। भाई नदी तो बहुत गंदा घूम रही है आयुष, हम लोग घूम जाएंगे और अपनी डेस्टिनेशन पे नहीं पहुंचेंगे। देखो वो पेड़ गिरा हुआ है, देखो वहाँ देखते हैं, वो सीधा देखो। ये है नदी तुम्हारे सामने। हाँ तो वही कह रहा हूँ, देखो पेड़ देखो गिरा हुआ है, तो क्रॉस नहीं हो जाएगा उससे, देखते हैं। कोई पेड़ नहीं गिरा है। हाँ तो पहले देखेंगे नहीं। नहीं है रास्ता क्रॉस करने का। भाई बंदा क्रॉस कर रहा है, रुको। क्रॉस नहीं कर रहा है वो। मैं सोच रहा था कि अगर आगे थोड़ी शैलो हो गई तो चला ही नहीं है साइकिल नदी से। वो देखो कैसे क्रॉस किया उसने। हाँ वो तो नहीं है। मतलब वो तो अगर उससे वो रास्ता तो इजी मोड है बोलूँगा। हाँ भाई वापस आ जाओ। तुम तो कूद गए भाई तब। यार आजा चल जबरदस्त हो गया। मच्छर तो आ गया वैसे। मैं जा रहा हूँ, तुम चप्पल फेंकना मेरी। तू भी फेंक सकता है अपनी चप्पल ऐसे। मैं नहीं फेंक रहा, मुझे भरोसा नहीं है। तुमने और कोई ऑप्शन भी तो नहीं है। मच्छर काट लेंगे बे। चुप रहो, वैसे भी इतनी अजीब आवाज़ आ रही है यहाँ से। मच्छर गिरा। अब तो कॉन्फिडेंट सा फील हो रहा है इस पे जाते हुए। नहीं कॉन्फिडेंस मत रखना। और कैमरा ना गिरे। कैमरा गिर जाए अब क्या ही कर सकते हैं, यहाँ तक तो आएगी हमें। ओके यहाँ गिर सकता हूँ मैं। भी ठीक है। ओके अब सबसे ट्रिकी पार्ट पे हूँ मैं। यहाँ से आगे किसको क्या करना है किसी को नहीं पता।
पेड़ की छाल भी निकल रही है, पता है। हाँ नहीं, अब मैं कहूँगा कि मैं बाहर आ गया रिस्क से। ठीक है, अब आसान लग रहा है। ठीक है, ये मुश्किल है थोड़ा सा। ओके ओके ओके, ये पकड़ा, ओके, यहाँ पैर रखा और ये जंप। उश! आओ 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 आओ। सबसे झाटू पार्ट। हाँ, तूने क्या किया था? तुम्हारा एक पैर उधर कैसे है यार? हाँ, इस पे खड़ा हो गया था मैं। तुमने जो किया था वो नहीं करना है वैसे। तुम जो कर रहे हो वो भी नहीं करना है। इसको ना जंप।